हेलो दोस्तों, तो आज हम एक नया अनबॉक्स करने वाले हैं, वो भी एक माइक्रोवेव स्टैंड का। तो इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कैसा है। तो इसमें मिला है हमको ये बोर्ड, एक कैशबैक कार्ड और ये कुछ कीलें लग रही है और ये हमारा फ्रेम मिला है। तो देखते हैं इसको एकदम जोड़ असेंबल करने के बाद कुछ ऐसी लुक आई है इसकी, आप देख सकते हैं। और इसका रेट आपको मैं अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। ये अच्छी चीज़ है अगर आप घर में लेके आए इसे। तो अभी हम इसके ऊपर माइक्रोवेव कर रख के दिखाएंगे और इसका ऐसे रेट है 17,999, तकरीबन तकरीबन 1800 रुपया इसका रेट है। तो अब इस पर माइक्रोवेव रख के गाइस कुछ ये लुक आ रही है इसे असेंबल करने के बाद। तो गाइस ये बहुत ही सुंदर लग रहा है और अगर आपको ये लेना है तो कोई टेंशन नहीं लेना, इसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ पे जाके इसे ऑर्डर कर सकते हैं। ये बहुत ही प्यारा लग रहा है, तो मेरी तरफ से इसे बहुत ही प्यारा लाइक। तो गाइज इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को ऑल पे सेट कीजिए।